वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह प्रोग्राम सरगर्मिया दे विच देश विदेश की संगत का स्वागत है। सौ पौने झात अज के प्रोग्राम दे विच की है खास सिक्खी नूं मिटाउण वाले आप मिट गए पर खालसाई परचम दुनिया दे विच झूल रहा है। बीते दिन ही रवाड़ी तो 21 किलोमीटर दूरी दे उत्ते स्थित पिंड होंद चिल्लर दे खंडरां दे विच शहीद किए 32 सिखां दी याद दे विच किए शहीदी समागम दे विच सिख संगतां ने वड्डी गिणती दे विच हाजरी भरी। इस मौके दे उत्ते 35 साल पहला ढाए गए गुरद्वारा साहब की इमारत दे विच संत बाबा सरबजोत सिंह डांगों दे कीर्तनी जथे ने रस भिन्ना कीर्तन करके शहीदां नूं श्रद्धांजलि भेंट की। सरदार गुरजीत सिंह आल इंडिया सिख स्टूडेंट फैडरेशन के प्रधान सरदार जगरूप सिंह चीमा हौंद चिल्लर सिख इंसाफ कमेटी के मैंबर सरदार बलकरण सिंह ढिल्लों ने दसिया कि अज हौंद चिल्लर विखे आल इंडिया सिख स्टूडेंट फैडरेशन के सरप्रस्त अते श्रोमणी अकाली दल टकसाली के जनरल सकत्तर सरदार करनैल सिंह पीर मुहम्मद अते हौंद चिल्लर सिख इंसाफ कमेटी के प्रधान भाई दर्शन सिंह घोलिया की देख रेख के हेठ होए शहीदी समागम दे विच प्रण किया गया है कि हौंद चिल्लर के खंडरां नूं सिख नसलकुशी यादगार के वजों स्थापित करन दे लई श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी अते दिल्ली गुरद्वारा मैनेजमेंट कमेटी नूं उस वक्त तक मजबूर किया जाता रहेगा जब तक कि दोवें संस्थावां अपनी जिम्मेवारी निभाउण लई तैयार नहीं हुंदियां। ਜਿੱਥੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੀ ਹੌਂਦ ਹਸਤੀ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਰਵਾਣਿਆਂ ਨੇ ਹਰ ਸੰਭਵ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਜੁੜ ਬੈਠੇ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਮੇਰੀਓ ਮਤਾਓ ਭੈਣੋ, ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਈਏ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜਦ ਡੁੱਲਦਾ ਖੂਨ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ, ਤਕਦੀਰ ਬਦਲਦੀ ਕੌਮਾਂ ਦੀ। ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਰਸ ਭਿੰਨੇ ਕੀਰਤਨ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਭੇਟ ਕਰਕੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਏ ਨੇ। ਸਰਦਾਰ ਜੈਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਹੋਣਹਾਰ ਸਪੁੱਤਰ ਨੇ ਸਵਰਗਵਾਸੀ ਡਾਕਟਰ ਮਹੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਕਸਰ ਹੀ ਸੈਮੀਨਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਾਂ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਕਲੱਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸੈਮੀਨਾਰ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ ਮਹੀਪ ਸਿੰਘ, ਕੁਲਦੀਪ ਨਈਅਰ ਅਤੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਸਨ। ਸੋ ਅੱਜ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਬਰਤਾਂਤ ਤਰਤੀਬ ਵਾਰ ਦੱਸ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੀ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਕਰਨ ਲਈ ਮੌਕੇ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਨੇ ਇਹ ਦਿਨ ਕਿਉਂ ਚੁਣੇ, ਕਿਉਂ ਹੌਂਦ ਚਿੱਲੜ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਖੰਡਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਗਏ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ, ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਵੱਸਦੀਆਂ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਗਰ ਹੈ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬਰੀਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਕਿ ਫਰੀਦਾਬਾਦ ਤੋਂ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਨੇ ਦਾਸ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਗੜਗਾਓਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਆਹ ਉਸਦਾ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਐਸਾ ਪਿੰਡ ਦੱਸੇਗਾ ਜਿਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ 32 ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਜਿੰਦਾ ਜਲਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਮਨਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਗਿਆਸਪੁਰਾ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਮੈਂ ਹੌਂਦ ਚਿੱਲੜ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਡਰਾਈਵਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ, ਇਹਨਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰਵਾੜੀ ਦੇ ਲਾਗੇ, ਉਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਰਦਾਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਵੀ ਢੱਠਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਪਿੰਡ ਵੀ ਢੱਠਾ ਹੋਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਗਏ ਨਹੀਂ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਮਨਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਇੱਥੋਂ ਫੋਟੋਆਂ ਖਿੱਚ ਕੇ ਇੱਕ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛਾਪੀਆਂ, ਪਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਈ ਧਿਆਨ ਕੇਂਦਰਿਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਅਸੀਂ 18 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ, ਯਾਨੀ ਕਿ 17 ਫਰਵਰੀ 2011 ਨੂੰ ਗੜਗਾਓਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਦਾਰ ਮਨਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚੇ, ਮੈਂ ਅਤੇ ਭਾਈ ਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੋਢੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦੇ 71 ਜਨਰਲ ਸਨ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿੰਘਣੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋ ਬੱਚੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਕਹਾਣੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੀ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਨਵੰਬਰ 1984 ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵਾਪਰਿਆ। ਸਵੇਰੇ
रात उन्होंने घर ही ठहरे, सवेरे अमृत वेले उठ के देग तैयार की गई उन्होंने घर के अरदास की गई कि अज असी उस जगह पर जा रहे हैं ते उत्थे जाके आपां ओ सारा। इस मौके दे उत्ते मता पास करके केंद्र सरकार अते हरियाणा सरकार नूं अपील की गई है कि वह गुरु नानक साहब के 32 सिखां नूं होंद चलण दे इस अभागे पिंड दे विच शहीद करन वाले कातलां दे खिलाफ कानूनी कार्रवाई करन दे लई संविधानक फर्जां की पूर्ति करे। संगतां नूं संबोधन करदिआं अकाली आगू सरदार करनैल सिंह पीर मुहम्मद ने कहा कि नवंबर 1984 सिख नसलकुशी का भयानक दुखांत भारत के मत्थे दे उत्ते कलंक है। इस घिनौने घटनाक्रम ने दुनिया नूं यह सुनेहा वार वार दिता है कि आजाद भारत अंदर सिख कौम की 6 जून 1984 अते 1 नवंबर 1984 नूं योजनाबद्ध ढंग दे नाल 10 राज्यां दे 110 वड्डे शहरां दे विच नसलकुशी की गई सी, पर 35 सालां दे बाद भी इंसाफ नहीं किया गया। इस मौके भाई दर्शन सिंह घोड़िया प्रधान होम चिल्लर सिख इंसाफ कमेटी ने कहा है कि उन्हां दी संस्था जथेदार संतोख सिंह सानी प्रधान गुरद्वारा सिंह सभा गुड़गांव अते सरदार गुरजीत सिंह पटौदी दे सहयोग दे नाल पंजाब अते हरियाणा हाई कोर्ट दे विच 133 पटीशनां दायर कर चुके हैं जिन्हां दी अगली तरीक 21 जनवरी है। उस दिन केंद्र अते हरियाणा सरकार नूं नोटिस जारी करके जवाब मंगया गया है कि हुण तक दोषियों खिलाफ़ क्यों नहीं कार्रवाई की गई। इस मौके दे उत्ते प्रमुख कालम नवीस स्वर्गी डॉक्टर महीप सिंह दे बेटे कैनेडा दे प्रधानमंत्री श्री जस्टिन ट्रूडो दे सलाहकार रहे सरदार जयदीप सिंह ने कहा है कि गुरु नानक देव जी दे 550 साल प्रकाश उत्सव नूं समर्पित गुरु नानक नाम लेवा सिखां नूं चाहीदा है कि वह अपनी होंद हस्ती नूं दुनिया के हरेक खेत्र दे विच अगे ले जाण दे लई नेक कार्ज करन अते अपने शहीदां नूं ना भुल्लण। उन्होंने कहा है कि वह होंद चिल्लर के खूनी कांड नूं कनेडियन सरकार के कोल भी उठाउणगे। इस मौके दे उत्ते बीबी सुरजीत कौर, बीबी जीवनी बाई, एडवोकेट रणजीत जादव अते भाई तरलोक सिंह आदमपुर का सन्मान किया गया। चिल्लर पिंड के सरपंच श्री बलराम नारा ने आईया संगतां का धन्नवाद किया अते कहा कि सिख एक बहादुर कौम है अते इसकी होंद हस्ती मिटाउण वाले खुद मिट गए, पर यह कौम दुनिया के दिलों के राज कर रही है। शहीदी समागम के होरना तो इलावा भाई लखवीर सिंह रडियाड़ा, भाई हरी सिंह खालसा करनाल, बाबा बूटा सिंह कमालपुरा, भाई हरजिंदर सिंह, भाई गुरप्रीत सिंह चमट हाजिर सन। कंसल्टेंट हाँ पर मैं बेसिकली जर्नलिस्ट हाँ। मैं इतने पहले टाइम्स ऑफ इंडिया होता सगा, मैं उत्थे जेडे कनेडियन नैशनल न्यूज़पेपर्स ने ग्लोबल मेल मैं उन्होंने लिखना, और जो 84 का हादसा होया सगा तो मैं दिल्ली सगा। मैं मेरी उम्र होनी है उस समय करीब 21-22 वर्या दी, पर उस समय जड़ा हादसा होया और असी पंजाबी बाग रहिंदे सी दिल्ली, और साढ़े घर तो थोड़ी दूर ते सुल्तानपुरी करके एक जगह सी, और मेरे बहुत सारे दोस्त मित्र JNU यूनिवर्सिटी तो दिल्ली यूनिवर्सिटी तो आए सीगे। एक तरीक की गल है और दो तरीक की गल है। असी उत्थे गए ते जो कतलोगारत असी उत्थे देखी सीगी और लोगों नूं असी उन्हां दे कमरियां तो कट कट के बाहर जो तो लैके आए सीगे और टेंट लगाया सीगा, राशन पानी कुछ बना के नाल लै गए सीगे, पर जदों तक शाम तक असी वापस आए ते दिल बेहद उदास ते भरिया होया सीगा। मैं अपने पिता जी ने कहा कि मैं कहा तुसीं 1947 का बंटवारा देखिया, अज असी भी जरा वेख के आए हाँ वो उस तो कुछ घट नहीं सीगा। मेरे पिता जी इत्थे बड़े जाने माने लेखक ते पत्रकार रहे ने, शायद तुसीं नाम सुनिया होए डॉक्टर महीप सिंह, ते असी लोगों ने मिलके बड़ा सारा काम किया और लगातार वो भी लिखते सन ते मैं भी लिखता सी, मैं टाइम्स ऑफ इंडिया लिखता हुंदा सीगा। पर मैं मानना कि हिंदुस्तान की आज़ादी तो बाद अगर इस मुल्क दे ऊपर सब तो वड्डा कोई बदमा दाग
अगर आज भी है तो वो 84 है। बीते दिनी होनचिलर सिख इंसाफ कमेटी दे वल्लों उत्थे 51 फुट उच्चा निशान साहिब स्थापित किया गया। साल 2011 दे विच इस जगह दे होए कतलेआम दा खुलासा होण दे मगरों सिख जथेबंदियां ने इत्थे यादगार बनाउण दा फैसला किया सी जो हुण तक सिरे नहीं चढ़िया। भाई दर्शन सिंह घोलिया ने कहा है कि इस 35 वरे पहला उजाड़ी गई इस थान दे उत्ते कोई भी दीवा बालण वाला भी नहीं है अते इस जगह नूं यादगार दे वजों बना के संभालिया जाए। हम आपका राज क्या करने आए हैं? राज दर्शन सिंह घोलिया प्रधान होनचिलर सिख इंसाफ कमेटी। अज असी हिंदुस्तान के छोटे जिहे पिंड खंडर होए होनचिलर हरियाणा विखे खड़े हाँ जिथे 2 नवंबर 1984 जनूनिया की भीड़ ने 32 सिख परिवारों को मार के इतने खूह वह सुट दिता ही। अज असी उ होनचिलर सिख इंसाफ कमेटी ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਸਿੱਖ ਰੋ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਪੀਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕੇਸ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਥਾਪਿਤ ਕੀਤਾ। ਕੇਸ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ ਚੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਮੁੱਚੀਆਂ ਗੁਰਗਾਓਂ ਅਤੇ ਪਰੌਂਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪੰਥ ਕਮੇਟੀਆਂ ਅਤੇ ਲੋਕਲ ਕਿੱਲੜ ਪਿੰਡ ਨੇੜੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਸਰਪੰਚ ਬਲਰਾਮ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਅੱਜ ਇਹ ਕੇਸ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਚੜ੍ਹਾਇਆ। ਸੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਰਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਹੋਨਚਿਲੜ ਵਿਖੇ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਹੋਏ ਸਮਾਗਮ ਅਤੇ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਹੀ ਉੱਥੇ 51 ਫੁੱਟ ਉੱਚੇ ਲਾਏ ਗਏ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮੁੱਚੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਸਨਮੁੱਖ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸੋ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਰਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਆਗਿਆ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।